हेलो गाइस, ये आपका एक वोल्टास का इन्वर्टर स्प्लिट एसी है। इसमें कंप्लेंट गिरा था कि बहुत आवाज़ आ रहा है। आप वीडियो में देखेंगे कि आवाज़ कितना इरिटेटिंग होता है। तो उसको हम गए थे देखने, तो ये मोटर का एडजस्टमेंट से प्रॉब्लम होता है। जो आपको दो को लॉक दिखा है, दोनों में आप मोटर को एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये पहले से इधर आ गया था, तो मोटर क्या होता है, झुक जाता है, जिसके कारण ब्लोअर से आवाज़ आने लगता है। तो आप उस लॉक को निकाल के अगले वाले में डाल देंगे तो फिर ये सही हो जाएगा। बाकी जो है सो इसका आवाज़ सही हो जाता है, और सही करने के बाद फिर कस्टमर भी सेटिस्फाइड हो जाते हैं। उनको तो लग रहा था कि पहले ख़राब है। चलिए, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।